अल्लाह के नज़दीक सबसे ख़ास दिन यानी यौम अरफा का दिन, और साल में एक मरतबा ये मौका मिलता है, तो इस मौके का फ़ायदा ज़रूर उठाएं। हज़रत सईद बिन मुसैब फरमाते हैं कि जो बंदा इस दिन 2 रकात नफल इस तरह पढ़े कि पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद 11 मरतबा सूरह इखलास पढ़े और दूसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद 3 मरतबा सूरह कौसर पढ़े और बाकी नमाज मुकम्मल करके अपना मकसद अपनी दुआ अल्लाह की बारगाह में पेश करे, तो रब ताला फिल फौरी यानी फौरन उसकी दुआ को कबूल फरमाता है। और हर किस्म के काम मसाइल के लिए हमें व्हाट्सएप के ऊपर राब्ता करें, इंशाअल्लाह आपकी ज़रूर मदद की जाएगी।